Hello everyone, I am Marco, fourth year MBBS student in Bhubaneswar. Welcome to Mid Catalyst. तो आज हम बात करेंगे कैसे नोट बनाना चाहिए MBBS में. तो ऑलरेडी जो लोग MBBS में हो फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर और जो 2022 में एडमिशन ले चुके हों उन लोगों के लिए वीडियो होने वाला है. तो देखो फ्रीली स्पीकिंग मैं ज़्यादा नोट्स नहीं बनाता हूँ, ना ही मैं क्लास में नोट्स बनाता हूँ, ना ही मैं क्लास में स्क्रीनशॉट लेता हूँ, फोटो खींचता हूँ. तो मैं इस बारे में ज़्यादा बोल नहीं पाऊंगा. तो मैंने मेरे दोस्त प्रियल को बोला कि इसमें तू कुछ बता दे, क्या नोट्स बनाती है तू, कैसे नोट्स बनाती है, क्या टिप्स है तेरे, क्योंकि सी इज द बेस्ट इन आवर बैच. क्योंकि वो जितना अच्छा नोट बनाती है उसके नोट देख के बहुत सारे दोस्त पास भी करते हैं उसके नोट पढ़ के क्लिनिकल पोस्टिंग में भी लोगों को नंबर मिलता है. तो पूरा वीडियो जो होगा उसके ऊपर होगा, वो बताएगी कैसे कैसे नोट्स होती है, क्या करना चाहिए नोट्स बनाने के लिए. तो अब देखते हैं हमारे बेस्ट नोट मेकर कैसे नोट्स बनाती है और उसके साथ साथ उसके नोट से हमें कैसे फायदा होता है उसके बारे में जानेंगे. हाय फ्रेंड्स, दिस इज प्रियल, फोर्थ ईयर MBBS स्टूडेंट फ्रॉम एम्स भुवनेश्वर. सो इफ यू आर समवन हु इज पर्सुइंग MBBS और समवन हु इज गोइंग टू स्टार्ट योर मेडिकल स्कूल एंड यू बिलीव इन मेकिंग योर ओन नोट्स, देन दिस वीडियो इज फॉर यू. I have been making my own notes since the first year of my MBBS and I found them really useful before all my exams, not only my professional exams but even before my end posting exams and semester exams. So in MBBS you have a lot of books and then you will be having slides and everything. So it's better if you have a concise notes in which information from all the sources will be there. I would like to tell you some of the things which I keep in my mind while making my notes. So what I would tell ki don't keep many sources to be read before the exam and you can concise everything in a single note. If it's not possible ki you are concising everything in a single notebook, then try making notebooks for theory and clinicals. Like in clinicals you can include everything, whatever you learn from your clinics, you learn from your professors or even from your any source like YouTube videos or anything. And in theory you can keep all those videos which you watch, which generally all of us watch, and then class slides and some of the important flowcharts. Then second point would be making your notes colorful. I mean if you highlight different points with different colors, for me actually it's really useful because I tend to remember all those things which I have colored. If I have colored something red, then I would be remembering it more than anything which I haven't even underlined. So, and the second thing is while making the notes for first time, it might be you might make a very long note and then while revising it before the exam, you can just underline those things which you are trying, which you will be reading it for the exam. So like while the different exams pass, like first semester, second semester, till profs you will be having only those points, you will be reading only those points which you have colored or underlined. So this will be my second point. And then try including as much as diagrams and flowcharts in your notes. And because what our professors like are colorful and colorful diagrams and flowcharts, be it anything, you try to include everything in your notes. And even if not, then you can just write that you have to draw this diagram in the exam or you have to see this before the exam. You can have your own mnemonics and like many a times you will be getting many mnemonics from the classes only, from the videos you will be watching. And but then while revising also you can get some mnemonics which will be useful before the exams. Don't try making mnemonics not many mnemonics, so because many a times we just remember the mnemonics and not the actual thing which we have to write in the exam. So try making easy mnemonics, interesting mnemonics which you can remember in the exam. And it's fine if you don't find any such, if you are studying in a group, then 2-3 people can make some mnemonic and that you will be remembering better. That's what I would say. And final thing is just keep your notes short and crisp. Initially it would be like when I was in first year, I used to write a lot of notes, but before exam what we can read is only a fixed amount of thing. So it's better ki just include those important things in your notes. And even if you are not able to make a short note in the first time, in the next go you can just highlight the important things.
प्रियल ने जिस तरीके से बताई कि कैसे बनाना चाहिए, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज होता है एक नोट्स बनाने के लिए, फाइनल एमबीबीएस में आपको मार्क्स लाने के लिए क्या क्या पॉइंट चाहिए होता है, कॉन्साइज नोट, उसके अंदर सारे मटेरियल, जितने भी आपके 5, 6, 7, 8, 10, 15 जितने भी आपका सोर्सेस हैं, यूट्यूब, ऑनलाइन क्लासेस, कॉलेज का प्रोफेसर, क्लिनिकल पोस्टिंग, सारे मिला के आपका जो एक पेज में जो नोट्स आ रहा है एक टॉपिक के ऊपर, आपको उसी को फाइनल प्रॉप में लिख के आना है, तो उसी से आपको ज्यादा से ज्यादा मार्क्स मिलने का चांस है। तो आई होप प्रियल का जो सारे बात है, जो सारे टैक्टिक्स है, जो भी सारे मेथड है, सो आपको हेल्प करेगा बाद में। तो अभी का जो पार्ट है, इट्स फनी बिकॉज बहुत सारे बच्चे हैं जो मेरे जैसे नोट्स नहीं बनाते हैं, तो उन लोगों का क्या सॉल्यूशन है अभी? तो क्रेयॉन्च है उस ऐप का नाम, तो ये वो ऐप है क्रेयॉन्च, जो इंडिया का लार्जेस्ट स्टूडेंट पेयर लर्निंग कम्युनिटी है, जिसमें 1,20,000 स्टूडेंट ऑलरेडी लॉग इन है, जो आपके डाउट सॉल्व करेंगे, आपके साथ क्वेश्चन शेयर करेंगे, आपके साथ नोट्स शेयर करेंगे। और इस ऐप में एक चीज़ अच्छा है कि ये फ्री टू यूज है, बस आपको नोट खरीदने के टाइम आपको पैसा खर्चा करना है, बाकी पूरा जो सारे सर्विस फ्री है। आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, आपके क्वेश्चंस का आंसर भी एक स्टूडेंट ही देगा, आप अगर क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप भी एक स्टूडेंट हैं। तो ये जो पूरा कम्युनिटी है, जो पूरा एनवायरनमेंट है, तो ये स्टूडेंट से ही चलता है। और उसके साथ साथ क्या है, आप बाकी यूनिवर्सिटी, अलग अलग कॉलेज के बच्चे के साथ भी कनेक्ट हो सकते हैं, आप मैसेज कर सकते हैं ऐप के अंदर। और इधर आप ऐप से नोट्स खरीद सकते हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटी, अलग अलग बच्चे का नोट्स, और आपका अगर नोट्स क्रिएटर हैं आप नोट्स भेज भी सकते हैं। इधर जो भी सारे नोट्स आप खरीद रहे हैं वो सारे नोट्स जेन्युइन होंगे, ट्रस्टेड होंगे एंड वेरीफाइड होंगे, क्योंकि आप नोट्स जब डालते हैं आपका नोट्स एक प्रोसेस के थ्रू जाता है, उसके बाद वो वेरीफाई होता है, उसके बाद ही वो ऐप में आता है। तो अगर आप नोट क्रिएटर हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा मौका है कि आप स्टूडेंट होते ही नोट्स बना रहे हैं, उस नोट्स को आप अपलोड कर रहे हैं, उससे आप जितना भी मिनिमम आपको लगता है कि मेरे नोट्स का इतना प्राइस होना चाहिए, उस प्राइस आप डाल सकते हैं, तो आपको इनकम हो सकता है एक। और इनकम के साथ साथ आपको चांस मिलेगा नोट क्रिएटर बनने का, उसके बाद आप सर्टिफाइड नोट क्रिएटर भी हो सकते हैं, सर्टिफाइड डाउट सॉल्वर भी हो सकते हैं, और उसके साथ आपको स्टाइफन भी मिल सकता है इस क्रेयॉन्च से। एट द एंड डोंट मिस द अपॉर्चुनिटी टू बी द पार्ट ऑफ द बिगेस्ट कम्युनिटी ऑफ स्टूडेंट। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाइए और डाउनलोड करिए ऐप, मेरा रेफरल कोड यूज करिए और एंजॉय करिए सारे सुविधा इस ऐप का।